नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक SPA 1500 वाट एम्पलीफायर आहूजा का आया है। दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों, जैसा कि ये बूस्टर एम्पलीफायर है, पावर एम्पलीफायर। ओके दोस्तों, जैसे सेट को मैंने ऑन किया तो फ्रेंड्स देख सकते हैं मैंने पाया, और कस्टमर का कहना है कि अचानक चलते चलते ये सेट बंद हो जाता है ऑडियो। सो मैं भी चेक कर लेता हूं दोस्तों, कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आपको दिखा रहा हूं कि कोई क्लिक नहीं है दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, चलिए इसे हम सबसे पहले खोलेंगे और ढक्कन खोलने के बाद हम इसे चेक करेंगे। सो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये इसका ट्रू डायल मेन पावर ट्रांसफार्मर है, और ये इसके 1505 वोल्ट और 47 माइनस प्लस का पावर बॉक्स, और ये इसका बेस टोन मास्टर का टोन कंट्रोल बोर्ड है। ओके दोस्तों, हो सकता है कि ड्राई हो। मैंने बताया कि ये पावर सेक्शन है और ये ऑसिलेशन ड्राइव सेक्शन है, और यहाँ ये देख सकते हैं आप ऑसिलेशन है, और इसमें 6 कंडेंसर लगे हुए हैं डबलर में माइनस प्लस। और हाँ दोस्तों, ये इनपुट जैक है, इसके भी प्रॉब्लम से इसमें ऑडियो नहीं आने की संभावना हो सकती है। और ये प्रीएम्प है। ओके दोस्तों, जैसा कि ये इसके पावर ट्रांसफार्मर है और ये रेक्टिफायर है, 2 ब्रिज रेक्टिफायर, और ये इनमें प्रोटेक्शन के लिए कई फ्यूज़ हैं, और ये स्पीक आउट के लिए प्रोटेक्शन बोर्ड बना हुआ है, टाइमर सेक्शन है। ओके दोस्तों, आप बने रहिए हमारे चैनल पर। मेरा नाम है आलोक, न्यू भारत इलेक्ट्रॉनिक के मेरे दुकान का नाम है दोस्तों। जैसा कि इस सेट में देख सकते हैं दोस्तों, इसके ऑसिलेशन मेन बोर्ड को ऑपरेट करने के लिए एक पावर सप्लाई बोर्ड अलग से है। दोस्तों, मैंने बताया कि इसके टोन कंट्रोल वगैरह जो है इसे ड्राइव भी हो सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैंने इसे जैसे ही खोला तो पाया कि इसके लेग्स वगैरह लूज़ है, और काफ़ी ओल्ड ओरिजिनल इसके वॉल्यूम लगे हुए हैं, और देख सकते हैं ये बेस कंट्रोल है, और इसके बगल में जस्ट टोन है, और ऊपर मास्टर है। और हाँ दोस्तों, एक हेड प्रीएम्प के लिए एक आपका 4558 IC लगी हुई हैं जो ऑडियो को वोल्डनेस करते हैं, और इससे सिग्नल LED को भी पल्स मिलते हैं। और यहाँ एक ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं BT के लिए। और सो फ्रेंड्स, ये B100 के 4 पोल में टोन कंट्रोल है, और ये 8N के हैं। चलिए दोस्तों, इसके हम ड्राई को मारने के बाद हम फिर इसे ऑन करेंगे। जैसा कि दोस्तों मैंने इसमें ड्राई सोल्ड करने के बाद इसे चेक किया, तो जैसे ही मैंने चेक किया तो ये देख सकते हैं किस प्रकार से इसमें ऑडियो आ रही हैं, और ऑडियो का गेन क्लिक हो रहे हैं दोस्तों। सो फ्रेंड्स, अगर इस तरह का प्रॉब्लम है तो आप चाहे तो इसमें आप नए टोन कंट्रोल्स, मास्टर और बेस कंट्रोल चेंज कर सकते हैं दोस्तों। फिर भी मैंने इसे चेक करके दिखाया दोस्तों। इसी तरह का नए वीडियो के लिए बने रहें आप हमारे चैनल पे। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत।